ओए सुन रे, तवा काला पड़ गया ना, घिस घिस के जान मत निकाल। आधा प्याज ले, नमक लगा के रगड़, देख ये जला हुआ काला दाग कैसे छूमंतर हो जाता है रे। ओए सुन रे, फ्रिज से बदबू आ रही है ना, एक कटोरी में बेकिंग सोडा रख और साथ में मुझे रख दे। देख ये बदबू कैसे गायब हो जाती है रे। ओए सुन रे, सब्जी में नमक ज्यादा गिर गया, टेंशन मत ले, आटे का छोटा सा गोला डाल दे, नमक खींच के बैलेंस कर दूंगा रे। ओए भाई, मिक्सर चल रहा है पर कट कुछ नहीं रहा, नमक डाल, बर्फ घुमा, ब्लेड फटाफट तेज हो जाएगा रे। ओए भाई